तो चलिए बच्चों, मैं आपके लिए एक और अननोन वीडियो लेके आया हूँ जिसमें आज हम जानेंगे केमिस्ट्री के कुछ अननोन फैक्ट्स के बारे में। तो आपको क्या पता है कि जो हम लोग ऑक्सीजन ब्रीथ करते हैं उसका मोस्ट ऑफ द पार्ट जो है ऑक्सीजन जो है हमें कहाँ से मिलती है। तो ये भी केमिस्ट्री का एक अननोन फैक्ट है जिसके बारे में हम ज़्यादा लोग नहीं जानते। तो मैं आज आपको ये बताता हूँ कि जो हम लोग ऑक्सीजन इनटेक करते हैं उसका मोस्ट 20%, कितना परसेंट, 100 आउट ऑफ 20% ऑक्सीजन जो आती है वो हमको अमेजॉन रेन फॉरेस्ट से मिलती है। कहाँ से? अमेजॉन रेन फॉरेस्ट से हमें 20% ऑफ द ऑक्सीजन, पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन जो है हमें कहाँ से मिलती है? अमेजॉन रेन फॉरेस्ट से। ठीक।